इस वीडियो में हम अगर आपके विंडो एयर कंडीशनर में फ़ैन मोटर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही है या फिर कुछ देर चलने के बाद यानी कि आधा घंटा या 1 घंटा चलने के बाद बंद हो जाती है, तो उसे हम कैसे ठीक कर पाएंगे। अगर आप इस लाइन में नए हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप परिपक्व हैं तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर आप रेफ्रिजरेशन किसी टूल को लेना चाहते हैं या उसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहां से उसके बारे में जान सकते हैं, वहां से उस टूल को खरीद भी सकते हैं। तो दोस्तों, एक अन्य बात और, अगर आप कोटक महिंद्रा बैंक में अपना जीरो बैलेंस अकाउंट खोलना चाहते हैं तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वहाँ जाकर आप उस अकाउंट को खोल पाएंगे, जो आपको फ़ोन बैंक में एक अच्छी सुविधा